आखिर ऐसा क्या है कांगो जंगल में जहां लोग जाने से डरते हैं। कांगो रेन फॉरेस्ट दुनिया का सबसे खतरनाक जंगल अपनी घनी हरियाली और रहस्यों से भरा हुआ है। यहाँ के जंगली जानवर और जहरीली झाड़ियाँ किसी भी प्राणी के लिए खतरा बन सकता है। एक बार एक खोजी दल यहाँ प्रशिक्षण के लिए आया। उन्होंने सोचा था कि यह सिर्फ एक रोमांच होगा, लेकिन जंगल ने अपनी असली ताकत दिखाई। एक रात एक जहरीला सांप उनके कैंप के पास आया। सभी डर गए, लेकिन टिम के एक सदस्य ने समझदारी से सांप को दूर कर दिया। अगले दिन उन्होंने एक जानवर के पैरों के निशान को देखा, जो कि जगुआर का था। सभी समझ गए कि कांगो का जंगल सिर्फ ताकत ही नहीं, बल्कि बुद्धि और साहस का भी परीक्षा लेता है।